नमस्कार। आज हम कक्षा 3 की पर्यावरण विषय का पाठ 6 देखो जंगल अजब निराला पाठ का अध्ययन करेंगे। देखो जंगल अजब निराला, पर्यावरण का यह रखवाला। हाथी चीता शेर बघेरा, काग कपोत बटेर का फेरा। अलग अलग है इनकी बोली, न्यारी न्यारी है इनकी टोली। भालू सियार हरिण व घोड़ा, चिड़िया मैना शुक कटफोड़ा। अलग अलग है इनके रंग, अजब अनूठे इनके ढंग। सांप छछूंदर मगर छिपकली, मच्छर चींटी मक्खी तितली। अलग अलग है इनकी चाल, जंगल में करते कमाल धमाल। देखो जंगल अजब निराला, पर्यावरण का यह रखवाला। ये जीव जंतु जो केवल पेड़ पौधों से प्राप्त सामग्री को भोजन के रूप में काम में लेते हैं, उन्हें शाकाहारी कहते हैं। आपने बिल्ली को चूहे या पक्षियों को शिकार करते देखा होगा, वह इनका मांस खाती हैं। जंगली जंतु जैसे शेर, चीता, गीदड़ आदि शाकाहारी, हिरण, खरगोश आदि शिकार करते हैं। वे इन्हें मारकर इनका मांस खाते हैं। मांस खाने वाले जंतु मांसाहारी कहलाते हैं। कुछ जीव जंतु पेड़ पौधों से प्राप्त सामग्री के साथ साथ मांस भी खाते हैं। इन्हें सर्वाहारी जंतु कहते हैं, जैसे कौवा, भालू आदि। जलीय आवास, जहाँ आसपास संपूर्ण रूप से जल हो, उसे जलीय आवास कहते हैं। इस आवास में रहने वाले पौधे और जंतु जल में ही अपना जीवन यापन करते हैं, जैसे मछली और कमल। स्थलीय आवास, हम जिस आवास में रहते हैं वह स्थलीय आवास है। इस आवास में वायु, प्रकाश इत्यादि पर्याप्त मात्रा में होता है। ये आवास वातावरण के आधार पर अनेक प्रकार के हो सकते हैं। जहाँ बर्फ़ हो व सर्दी अधिक रहे, उसे शीत आवास कहते हैं। इसी तरह जहाँ जल की कमी हो, उसे सूखा या शुष्क आवास कहते हैं। इसी प्रकार जहाँ वातावरण में पर्याप्त जल व अनुकूल ताप हो, उसे आवास कहते हैं। इस पाठ में हमने क्या सीखा है, ये देखिए। प्रत्येक जीव जंतु रूप, रंग व आकार के आधार पर भिन्न भिन्न होते हैं। जो जीव जंतु केवल पेड़ पौधों से प्राप्त सामग्री को भोजन के रूप में लेते हैं, वे शाकाहारी जंतु कहलाते हैं, जैसे गाय, भैंस, बकरी, खरगोश आदि। जो जीव जंतु केवल मांस का ही भोजन करते हैं, वे मांसाहारी जंतु कहलाते हैं, जैसे शेर, चीता, भेड़िया आदि। जो जीव जंतु पेड़ पौधे एवं मांस दोनों का भोजन करते हैं, वे सर्वाहारी कहलाते हैं, जैसे मनुष्य, कौवा, भालू आदि। जीव जंतु जल, थल, नभ में पाए जाते हैं। आवास के आधार पर जीव जंतु अनुकूलित होते हैं। जंगल में ही हरियाली है,
हर घर आंगन खुशहाली है। धन्यवाद।